ये चेक करो भाई, सुपर हायाबुसा जा रही है, BMW की S1000 RR 6R जा रही है ये। यही नहीं, अभी और सुनिए। कावासाकी की 6R। ये चेक करो, कावासाकी की ZX 10R जा रही है भाई। ये चेक करो, ओल्ड वाली ZX 10R, ब्रोक्स कंपनी के एग्जॉस्ट बहुत ज़्यादा लगे होते हैं, इसमें भी भाई लगा हुआ है ब्रोक्स कंपनी का एग्जॉस्ट। BMW की S1000 RR फुल्ली टाइटेनियम एग्जॉस्ट लगा है इसमें। ये देखो भाई, जिसमें कलर आ जाता है फुल्ली टाइटेनियम एग्जॉस्ट होता है, वो एरो का फुल सिस्टम लगा है। और ये चेक करो भाई, आगे से लुक BMW की क्या लगती है भाई। और अभी तो रुको, क्या चैनल का नाम है? क्या नाम है आपके चैनल? अमन मोटो व्लॉग, अमन मोटो व्लॉग। अमन मोटो ब्रो। हाँ, रेव नाता है, रेव नाता हमारी वीडियो। राजा जी।